ये जून के महीने में इतनी गर्मी क्यों पड़ती है कि गाड़ी का एसी तक भी काम नहीं करता है। आज है मेरा कार ड्राइविंग का डे 3 और गर्मी इतनी ज्यादा हो रही है ना कि बॉडी को डिहाइड्रेट होने से बचाने के लिए साहिल ने मुझे भाई लाहौरी जीरा पिला दिया, फिर भी उसके बाद मुझे गर्मी बहुत लग रही है। तो आज कार ड्राइविंग सबसे पहले हम नहीं हमारे सर करेंगे। तो आज सर की कार ड्राइविंग देखकर तो भाई हम लोग पूरा हिल गए कि सर तो भाई काफी हैवी ड्राइवर है। सर की हैवी ड्राइविंग देखकर तो भाई हमें मजा आ गया। फिर बारी आती है मेरी और मैं तो गाड़ी को हमेशा 20 की स्पीड में चलाता हूँ क्योंकि भाई गाड़ी को ना सीखना है, अभी हमें भगाना नहीं है। जब अपनी गाड़ी आएगी तो बताएंगे। गाड़ी को स्ट्रेट चलाना तो नॉर्मल सी बात है भाई, टर्निंग पॉइंट पे सबसे ज्यादा टफ लगता है गाड़ी को मोड़ना, और ये ना मुझसे बहुत कम ही हो पाता है क्योंकि मेरे से गाड़ी अक्सर बंद हो जाती है। और ड्राइविंग सीट पे बैठे बैठे मेरा बैग इतना ज्यादा गीला हो गया कि मुझे पता ही नहीं चला कि मेरे बैग पे ये पानी कहां से आया। तो मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट ब्लॉग में। लाइक सब्सक्राइब कमेंट।